हेलो गाइस, ये देखिए हम लोग ने बोट बनाई है और इसको तैराएंगे। हम लोग आज ही तैराएंगे, ज़रूर तैराएंगे और ये तैरेगी ज़रूर। इसमें हम लोग ने अपना चैनल का नाम भी लिखा हुआ है। ये देखिए बहुत बढ़िया बोट है और हम लोग इसको तैराएंगे, ज़रूर तैराएंगे। फिर इसी के साथ हम लोग की बोट तैर भी रही है। बेटू बीबी के बहुत मज़ा आ रही है। ये देखिए यहाँ पर हमने पूरा अरेंजमेंट किया है, यहाँ पर बोट चल रही है। ओके, धन्यवाद, बाय बाय। लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा।